गाइस, मैं प्रभजोत का वेलकम टू प्रेब्रोटेक। आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग सी ऐप के बारे में बात करने जा रही हूँ जो कि हर एक यूट्यूबर, अगर यूट्यूबर नहीं भी है, ऐसे नॉर्मली कोई बंदा है जिसको इंटरेस्ट है वीडियोस बनाने में, उसके लिए बहुत ही जरूरी ऐप है जिसके बारे में मैं अभी बताने जा रही हूँ। आपको पता ही होगा कि अगर कोई भी आप वीडियो बनाते तो उसमें बहुत कभी कभी ऐसी नॉइजिंग आ जाती है, बाहर की आवाजें आ जाती है। अगर कोई बंदा आपकी वीडियो देख रहा है, उसको वो वीडियो इंटरेस्टिंग लगती है और वो बैक कर जाता है। तो आज मैं अपनी वीडियो में उसके बारे में बताऊंगी, तो ये वीडियो पूरी देखते रहिए। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, और ज्यादा अच्छा लग रहा है तो लाइक और शेयर भी कर देना। मैं प्रभजोत कौर, चलिए हम लोग बात करते हैं उस ऐप के बारे में। अगर आप यूट्यूबर हो या फेसबुक पे वीडियो डाल रहे हो या तो इंस्टाग्राम पे वीडियो डाल रहे हो, तो आपको तो पता ही होगा कि आपकी वीडियो की ऑडियो बहुत ज्यादा क्लियर होनी चाहिए और उसमें कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए जो दूसरे बंदों को देखने के लिए अच्छी ना लगे। अगर अच्छी लगेगी तो वीडियो डालने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो वो भी हम लोग सोचते हैं, और ये है कि बंदे ये चीज सोचते हैं कि हम लोग माइक्रोफोन ले लें। तो माइक्रोफोन तो चलो ठीक है, आपने ले लिया, ठीक है, माइक्रोफोन आपने ले लिया है। तो माइक्रोफोन आपने लेने के बाद आपको लैपटॉप लेना है, लैपटॉप भी आपने ले लिया है, ठीक है। लैपटॉप के साथ आपको सॉफ्टवेयर लेने पड़ेंगे, और सॉफ्टवेयर लेने के बाद आपको जो सॉफ्टवेयर को यूज करना है, कैसे यूज करना है, आपको वो भी सीखना पड़ेगा। और इन सब चीजों के साथ आपके पास पैसा होना बहुत ज्यादा जरूरी है इन सब चीजों को लेने के लिए। कुछ जो बड़े यूट्यूबर्स हैं उनकी वीडियोस बहुत ज्यादा क्लियर आती है, बहुत अच्छी होती है, बिकॉज उनके पास पैसा है, वो खरीदते हैं। पर जो छोटे यूट्यूबर्स हैं, जैसे कि मैं बहुत छोटी सी यूट्यूबर हूँ, वीडियोस बना रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ कि वीडियोस अच्छी जाए। जो मैं सॉफ्टवेयर यूज कर रही हूँ अपनी वॉइस क्लियर रखने के लिए, कि मेरी वॉइस आपके पास क्लियर पहुंच पाए, उस सॉफ्टवेयर के बारे में मैं अभी आपको बताऊंगी। तो चलिए हम लोग उस ऐप के ऊपर चलते हैं, और आपको मैं उस ऐप को कैसे यूज करेंगे और उसके साथ हम अपनी बैकग्राउंड वॉइस को कैसे किल कर सकते हैं, हम लोग वो इसमें देखेंगे। पहले आप अपना प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए, रेक4 डाउनलोड कर लीजिए, मैंने ऑलरेडी करके रखा है। इस पे ओपन का क्लिक कीजिए, ओपन हो चुकी है ये। इस पे रेड कलर का रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है। अभी जैसे जैसे मैं बात करती रहूँगी वैसे वैसे ये ग्रीन लाइंस बड़ी होती रहेंगी, छोटी होती हैं, बड़ी होती हैं। तो इसका मतलब कि ये रिकॉर्ड हो रहा है। और यहाँ पे ऑप्शन दिखा रहा है आपको 0 का, इसको आप कम कर सकते हो, मतलब कि आप बैकग्राउंड साउंड को कम कर सकते हो। जैसे कि अभी जैसे मैंने बात नहीं की थी तो ये लाइन एकदम क्लियर दिखाई दे रही थी, बैकग्राउंड का साउंड भी मैंने किल कर दिया था। अभी देखिए, मैं अगर टेबल पे टक टक का साउंड करती हूँ, ये रिकॉर्ड होगा। अभी ये रिकॉर्ड हुआ था। तो इसको आप अपनी वीडियो के लिए यूज़ कर सकते हैं, आपके बैकग्राउंड साउंड के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। आपके बैकग्राउंड साउंड आपको ये ऐप किल कर देगा। जो 0 का जैसे मैं दिखा रही हूँ, तो आप उसको कम करके आपके जो सेंसिटिव वॉइस है उसको आप किल कर सकते हो। बहुत अच्छी ऐप है, आपको पता ही चल रहा है क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग करके आपको सामने सामने दिखा रही हूँ। जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ वैसे वैसे ये रिकॉर्ड हो रही है। तो आपने ये पूरा वीडियो देख ही लिया होगा और आपको पता चल गया होगा ये कौन सी ऐप है और आप कैसे यूज कर सकते हैं इस ऐप को। क्योंकि मेरे काफी सारे फ्रेंड्स ने जो मुझे कमेंट्स करते हैं, उन्होंने मुझे बोला था कि मैं कौन सा माइक्रोफोन में यूज करती हूँ अपनी वीडियो के लिए। मैं भी यही यूज करती हूँ, और ये वॉइस भी बहुत अच्छी रिकॉर्ड करता है, बैकग्राउंड के साउंड को बहुत अच्छा किल करता है। अगर आपकी वीडियो में बैकग्राउंड साउंड नहीं है तो आपकी वीडियो बहुत अच्छी जाएगी, क्योंकि मेरी वीडियो भी बहुत अच्छी जाती है जैसे कि मुझे लगता है। तो आप मेरी ऐसे ही सपोर्ट कर रहे हो तो मैं भी इन फ्यूचर माइक्रोफोन में खरीद लूंगी।
तो आप भी कोशिश करते रहिए और अपनी वीडियोस बनाते रहिए इस सॉफ्टवेयर इस ऐप के साथ। थैंक यू सो मच। मैं प्रभजोत कौर।